good morning, welcome back my YouTube family. And today, this beautiful morning, I am going to do my first travel vlog. Yes, especially for you guys, we're going to travel somewhere. I'm not going to tell you where, but it's going to be like an exciting day. There's lots to do. And guys, let me know how you like this video. If you like this video, please like, share, subscribe, and don't forget to press that bell icon for exciting videos ahead. Keep watching. Chaudhry on the go. And so, at about 7:30 a.m. on a beautiful Sunday morning, we head out and head towards Gujarat from Mumbai. The highway that connects Mumbai to Gujarat is great, the roads are smooth, and it is such a pleasure to drive. And in no time, we reach the Vasai Creek for a breathtaking morning view. And of course, the view of the Western Ghats throughout this journey is completely astonishing. I mean, what a beautiful journey. And of course, in about 3 hours, we reach our destination, which is Magod. It's a small village in District Valsad, just 10 minutes to the left of the highway. And the road, again, absolutely smooth and pothole free. I couldn't believe it. And in no time, we reached our destination, Shanti Mandir Ashram. So here we are, we've reached Shanti Mandir, that's the ashram, and it also has the Ayurvedic center, and the Hastkala Kendra is also inside. Chaliye chalte, let's go. Shanti Mandir, the name is so apt, because as soon as you enter the gates, you have this feeling of calm and peace. Shanti Mandir was established in 1987 by Mahamandaleshwar Swami Nityanand, and this very same day we had an opportunity to meet him and interact with him. The ashram is clean and spick and span, and the air so pure and fresh. And here on this particular clip, I've kept the background sound on so that you hear the beautiful Sanskrit chants that were resonating all over the ashram as we got there. So beautiful. Medicinal plants used in Ayurveda are grown all over the ashram. This compound houses Sri Muktanand Sanskrit Mahavidyalaya. It's a free Sanskrit school that provides a rounded, authentic exposure to Vedic teachings, and has a residential hostel too. Look at this beautiful Ganesh idol. I just love this place already. It's beautiful. Wow. So actually I took the train from Borivali at 7:30 a.m. and it was an AC checker, so we had a pretty comfortable ride in the train. Awesome. And we reached here precisely at 10 a.m. Also, how far is the city from here? It's 8
8 kilometers, but because there was hardly any traffic, so it just took us less than 15 minutes. Awesome. Yeah. Pretty much convenient. Yeah, this place is beautiful. I am so pleasantly surprised. I totally agree. Thank you.
Here with me is Dr. Rakhi Thakkar. She's a medical expert here at Punarnava in Shanti Mandir. And as I have mostly problems aap logo se address hoti hai about skin, about fitness, about hair problems, hair issues, pimples, oily skin and all that. So I would let doctor explain to you ki doc, maybe diet changes or something to do with Ayurveda, you'll be the best person. Okay. Well, skin is, the top layer of the skin is the upadhatu for the first dhatu, which is ras dhatu. So, saat dhatu batai gayi hain Ayurveda mein. Ras, rakt, maas, med, asthi, majja aur shukra. So, pehli jo dhatu hai, wo ras dhatu, first tissue. Jo hum digest karte hain food, to pehla ras dhatu banta hai. Jisko hum plasma se kuch milta julta samajh sakte hain. To uski jo upadhatu hai, wo hai humare skin ki top layer. तो अगर डाइजेशन खराब होगा तो फर्स्ट रस धातु अबनॉर्मल बनेगी तो ऑब्वियसली जो उसकी उपधातु है यानी कि स्किन की टॉप लेयर वो खराब होगी तो पहली चीज़ इस पर फोकस करना है और आयुर्वेद कहता ही है कि रोगा सर्वेपि मंदाग्नौ यानी कि मंद अग्नि में सब रोग होते हैं तो पहले आपको अपनी अग्नि जठराग्नि को ठीक करना है अपना डाइजेशन ठीक करना है तो ऑटोमेटिकली आपका स्किन ग्लो करने लगेगा ओह सो इन सिंपल वर्ड्स व्हाट डॉक मींस टू से इज़ कि अगर आप आपकी स्किन पे एक्सटर्नली कुछ भी करते रहेंगे तब तक वो फ़र्क नहीं पड़ेगा जब तक आप इंटरनली अपनी बॉडी और सिस्टम को क्लेंस नहीं करते तो जब तक आप अच्छा खाएंगे पिएंगे नहीं exactly. तब तक आपकी स्किन भी सफ़र करेगी एंड खाली एक्सटर्नली कुछ भी करने से क्रीम्स या लोशंस लगाने से जो है वो अंदर से आ रहा है right. क्योंकि आपका अंदर आम बन रहा है टॉक्सिन्स बन रहे हैं तो वो उसका एक मैनिफेस्टेशन है ये तो ऊपर हमें दिखता है अंदर वो आम क्या क्या कर रहा है कैसे हमारे लिवर में फैटी लिवर कर रहा है हमारे आर्टरी में ब्लॉकेजेस कर रहा है हमारे ब्रेन में क्लॉट कर रहा है अंदर कफ बना रहा है कितना कुछ कर रहा है एलर्जी कर रहा है वो तो हमें दिख नहीं रहा अभी जब तक बाहर नहीं आता उसी से शुगर होता है उसी से सब प्रॉब्लम्स होती हैं तो ये स्किन पे फर्स्ट पता चलता है कि पिंपल आ जाता है इनडाइजेशन होती है तो जैसे ही वो हम डाइजेशन को ठीक करते हैं तो ऑटोमेटिकली स्किन आपका अच्छा हो जाएगा फॉर पीपल लाइक अस हु आर ऑन द गो कैन यू सजेस्ट फाइव सिंपल रेमेडीज और फाइव लाइफस्टाइल चेंजेस दैट यू कुड डू फॉर लाइक अ गुड स्किन और या सो एज आई सेड फॉर अ गुड स्किन इज फर्स्ट इज गुड डाइजेशन For good digestion, the first thing that you focus on is stop eating late at night. सूर्यास्त के बाद खाना नहीं खाना चाहिए हम इसको काफ़ी धर्म और संप्रदाय से जोड़ते हैं ऐसा कुछ नहीं है ये बहुत साइंटिफिक बात है सूर्यास्त हो गया आप देखते हो कि शाम को 5-6 बजे सब फूल बंद होने लगते हैं तो हमारी अग्नि मंद होती है शरीर में भी हमारी जठराग्नि मंद होती है पाचन क्रिया कम होती है हार्मोनल चेंजेस होते हैं तो जल्दी खाना खाएँ सूर्यास्त तक खाना खा लें 6-7 बजे तक तो बहुत उत्तम होगा डाइजेशन को मदद मिलेगी दूसरा है कि ठंडा आजकल रोग बढ़ रहे हैं क्योंकि ठंडा हम इतना खाते हैं तो ठंडा जो है प्रकृति के अनुसार है ही नहीं हमारा बॉडी टेम्परेचर 37 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है आप उसमें 0 डिग्रीज का पानी डाल रहे हो 4 डिग्री का पानी डाल रहे हो तो ऑब्वियसली अग्नि मंद होने वाली है अग्नि मंद होगी तो आम बनेगा आम वो टॉक्सिन है जो सब रोग करेगा तीसरा रात को जल्दी सो जाएं आजकल हमारी हैबिट बन गई है रात को देर से खाना खाते हैं फिर उसके बाद देर तक जगते रहते हैं फेसबुक पर बैठे रहेंगे व्हाट्सएप पर करते रहेंगे ये सब अच्छी मतलब ठीक है कनेक्शन होता है लेकिन ये हमारा एक बहुत गलत लाइफस्टाइल जुड़ गया है जो हम बोलते हैं अर्ली टू राइज अर्ली टू बेड मेक्स अ मैन हेल्दी वेल्दी एंड वाइज ये बहुत ही साइंटिफिक सेइंग है और जैसे आपका डाइजेशन खराब होगा आप रात को जागेंगे तो वायु प्रकोप होगा आजकल लोग नाइट शिफ्ट करते हैं रात को देर तक जागते हैं तो वायु बढ़ जाता है गैस होता है डाइजेशन खराब होता है नींद नहीं आती डिप्रेशन की बीमारी हो रही है जॉइंट्स हमारे खराब हो रहे हैं तो ये सब जॉइंट रिप्लेसमेंट्स आजकल इतनी कॉमन हो गई हैं तो वायु के प्रकोप से ये सब होता है तो इसलिए हमें उसका भी ध्यान रखना है फिर हमें आजकल हम बिल्कुल क्रैश डाइटिंग पर चले गए हैं घी तेल को इतना ख़राब समझते हैं घी जो है घृतम आयुः ऐसा हमारे शास्त्र कहते हैं और आयुर्वेद और हमारे जो भारतीय शास्त्र हैं वो सब घी और दूध की तो महिमा गाते हैं और आजकल सब डॉक्टर्स घी और दूध के अगेंस्ट इतना बोलते हैं तो अगर मैं कहूँ कि दोनों की बात सही है तो आप सोचेंगे ये दोनों की बात कैसे सही हो सकती है मैं डिप्लोमेटिक नहीं हो रही लेकिन दोनों की बात सही है क्योंकि जहाँ आयुर्वेद की बात है वहाँ हम जो देसी घी की बात करते हैं वो हम जो देसी गाय है उसके दूध और घी की बात करते हैं जिसको आजकल की मॉडर्न लैंग्वेज में A2 मिल्क कहा गया है तो उसके ये सब जो अच्छे गुण हैं जिससे हमारे सेहत अच्छी रहती है हमारी इम्यूनिटी अच्छी होती है एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी है एंटी कैंसर है जो अच्छा कोलेस्ट्रॉल है HDL कोलेस्ट्रॉल उसको बढ़ाता है हमारी बुद्धि को तीव्र रखता है हमारी मेमोरी को अच्छा रखता है हमारे स्लीप डिस्टर्बेंसेस नहीं होती वगैरह वगैरह उसकी बहुत हम गुण गा सकते हैं वेरेज जो दूसरा मिल्क है A1 मिल्क जो हमारे होल्स्टीन और जर्सी का उससे मिलता है वो बहुत ही घातक है हो सके तो उसको बिल्कुल नहीं पीना चाहिए वैसा घी नहीं यूज़ करना चाहिए और दुख की बात यह है कि आजकल जो मेजॉरिटी मिल्क और घी जो मिल रहा है वो इनसे मिल रहा है तो उससे स्किज़ोफ्रेनिया
Alzheimer's, diabetes, cancer, coronary heart disease, सब कुछ ये problems होती हैं. और शायद पांचवा मैं कहूँगी कि मैदा. मैदा जो है हमारा बहुत बड़ा दुश्मन है आजकल की दुनिया में. देर तक जागना, ठंडा खाना, मैदा. मैदा जो है उसमें पूरा ग्लूटेन भरा हुआ है. और वैसे भी जो वीट का स्ट्रेन है वो बदल गया है ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद. जो वीट का स्ट्रेन आया है बहुत ही मुश्किल है डाइजेस्ट करने के लिए. और उसमें इतना कॉम्प्लेक्स ग्लूटेन है उसी के कारण आजकल एलर्जीज हो रही हैं. और आप कुछ भी डाइजेस्टिव डिस्टर्बेंस देखिए, अस्थमा देखिए, एलर्जीज देखिए, ऑटो इम्यून डिजीज देखिए, कैंसर. हम पेशेंट्स में हमारा एक्सपीरियंस है कि जैसे ही हम ग्लूटेन बंद करते हैं वीट, तो उससे बहुत फ़र्क पड़ता है. तो डेफिनेटली अगर आप ग्लूटेन नहीं बंद कर सकें उसका अमाउंट कम करें, पर मैदा तो बिल्कुल ना खाएं. ये जैसा आपको जानते ही हैं, सुना होगा आपने कि जो वाइट फ्लावर है वो एक वाइट पॉइजन है. तो आजकल मैदा तो सबका जीवन में इतना आ गया है कि ब्रेड, पाव, मैगी एक्सेट्रा, मतलब नूडल्स, ये सब बहुत लोग लेते हैं. तो वो उसको ज़रूर नहीं, मैदा नहीं यूज़ करना चाहिए. All right, so I think 5 very simple to do lifestyle changes. डॉक्टर ने बोला है कि जल्दी सोना है, आपको मैदा अवॉइड करना है, आपको जल्दी से जल्दी खाना खाना है सूर्यास्त से पहले, या व्हाटएवर अर्लीस्ट दैट यू ईट योर डिनर. आपने बोला एंड घी और मिल्क का इम्पोर्टेंस ऑफ कोर्स किया, और ठंडा नहीं खाना है. आई थिंक वेरी सिंपल लाइफस्टाइल चेंजेस दैट ऑल ऑफ यू कैन मेक एंड फॉलो. Time for a body massage. See you. But I am massage center in the massage center. That's my masseur for today, Chetna Didi. And Chetna Didi, मुझे एक oil massage देने वाली हैं, जो एक cooling oil से है. Chetna Didi, है ना? जो मेरी body में cooling effect लेकर आएगा. ये एक घंटे की relaxing massage है, तो I'm sure उसके बाद मैं बहुत ही अच्छा feel करने वाली हूँ. So see you guys after the massage. विजिट कर और फाइनली हमारा दिन खत्म हो गया है. बहुत बहुत अच्छा लगा. एंड मैम इज द वन वुमन बिहाइंड हस्तकला एंड एवरीथिंग दैट यू सी इन हस्तकला. मैम बताइए हस्तकला के बारे में. हाउ डिड इट कम इनटू बीइंग? हस्तकला वाज स्टार्टेड अबाउट 14 इयर्स बैक.
हम लोग ने हम इस गांव में आते ही होते थे बिकॉज हमारा आश्रम है इधर. तो हमारे जो गुरुदेव हैं स्वामी नित्यानंद, उनको बहुत था कि इस गांव में कुछ किया जाए औरतों के लिए. तो वहां से उन्होंने हमें कहा कि कुछ करो. जहां पे हमें कहा गया कि गांव में जाके उनके साथ बैठो, उनसे बातें करो, उनको क्या चाहिए वो देखो. तो हम लोग ऐसे जाने लगे और फिर ये समझा कि उनको पैसे की ज़रूरत है. हाँ जी. अभी एक तरीका था पैसे, जैसे हम दान दें, पर कितने दिन आदमी दान दे. हाँ, फिर हमने सोचा कि हम उनको एक कोई ट्रेनिंग देते हैं जिससे उनको एक स्किल दे दें जिससे वो लोग कभी भी किधर भी अपनी कमाई कर सके. ओके. सो ऐसे ये हस्तकला शुरू हुआ कुछ 14 साल पहले. हाँ जी. और अब तो हमारे अभी तक हमने कुछ 800 औरतों को ट्रेन कर लिया है. वाओ, 800 औरतें. तो वो अलग अलग फील्ड्स में जो जो जिधर भी हैं वो अपना कर रही हैं. हाँ जी. और फिर अभी हमारे साथ जो अभी भी जुड़ी हुई हैं कुछ 100 औरतें हैं और 21 तो हमारा स्टाफ है जो जिसमें से वो हर एक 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 डिपार्टमेंट संभाल रही हैं. फिर कोई इंस्पेक्टर बन गई है. वाओ. तो ऐसे अलग अलग है. और फिर गांव में ये लोग काम लेके जाती हैं और लेके आती हैं. बेसिकली ये सब हाउसवाइफ्स हैं. हाँ जी. जो अपने अपने घरों में रह के ये काम करती हैं. वंडरफुल. तो मैम ये तो जाना हमें हस्तकला के बारे में, वो कैसे ओरिजिन में आया, आपने किस तरह इन औरतों को ट्रेन किया. पर अब आप बताइए हम और आप, जैसे मैं और बाकी सब व्यूअर्स जो चैनल देख रहे हैं, वो कैसे कंट्रीब्यूट कर सकते हैं इस कॉज के लिए, क्या कर सकते हैं. एक तरीका है कि जब भी हमारी एग्जीबिशंस होती हैं उसमें तुम मैक्सिमम खरीद सकते हो. हाँ जी. दूसरा हमारे फेसबुक के थ्रू. हाँ जी. हमारे प्रोडक्ट्स देख के उनको खरीद सकते हो. तीसरा कॉर्पोरेट्स में अगर हमें अवेलेबिलिटी हो. हाँ जी. तो अगर कोई भी कॉर्पोरेट का है तो हम कॉर्पोरेट्स में एग्जीबिशन करके इनके प्रोडक्ट्स सेल कर सकते हैं. सो दीज आर फ्यू पॉसिबिलिटीज. सो जैसा कि आपने सुना और ये सारे लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ दूंगी, चाहे वो हस्तकला का लिंक हो, उनका फेसबुक लिंक हो, उनके कॉन्टैक्ट नंबर्स हो. आप प्लीज़ अपनी तरफ से शॉपिंग तो हम सब करते हैं, तो अब की बार कुछ अलग शॉपिंग कीजिए और उससे किसी की हेल्प कीजिए और उनको और एम्पावर कीजिए. यहाँ पर हमने इतने हैप्पी फेसेस देखे हैं. लेट्स मेक देम हैप्पियर. एंड मैम wonderful speaking to you, wonderful spending the day here. Thank you so much. Pleasure and, is ours. Well, you know, salute. Thank you.